एक घने जंगल में मीठी बोली वाला एक हरा तोता रहता था। उसकी आवाज इतनी प्यारी थी कि सारे जानवर उसे सुनने आते थे। एक दिन तेज तूफान आया और तोता अपने पेड़ से गिरकर बहुत दूर जा पहुंचा। वह डर गया, अकेला था और जंगल भी बिल्कुल अनजान था। लेकिन तोते ने हिम्मत नहीं हारी। उसने उड़ना शुरू किया और रास्ते में उसने कई जानवरों से मदद मांगी। किसी ने पानी दिया, किसी ने ठहरने की जगह। धीरे धीरे वह अपने घर की दिशा पहचान गया। अगली सुबह सूरज चढ़ते ही तोता अपने पुराने पेड़ तक पहुंच गया। सभी जानवर उसे देखकर खुश हो गए। तोते ने मुस्कुराकर कहा, सफर कितना भी मुश्किल क्यों ना हो, हिम्मत और अच्छे दोस्तों से सब आसान हो जाता है।